अस्सलाम वालेकुम। एनके न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका एंकर सैयद फुरकान काशिफ। और आप देख सकते हैं इस वक्त कराची के अंदर अब्र रहमत जम के बरस रही है। और माशाल्लाह जो मौसम हो चुका है इस वक्त कराची का कि हर दिल खुशगवार हो चुका है और लोग इंजॉय कर रहे हैं। और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह जैसे कि हमारी प्रेडिक्शन थी 25 जुलाई और 26 जुलाई को। 25 जुलाई को भी कराची के मुख्तलिफ एरियाज में हल्की और कहीं तेज़ बारिशें हुई थी। और आज जब 26 जुलाई को सिंध से एक स्केल बड़ी तादाद में पूरे कराची में जमकर बरसा और पूरे कराची में जलकल हो गया और अब्र रहमत हम पे मेहरबान हो गए। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे एक नई न्यूज़ नई वीडियोज़ के साथ। आप देख सकते हैं एक बार फिर से बारिश शुरू हो चुकी है, तो देखिए, एंजॉय कीजिए। अल्लाह।